السلام علیکم ناظرین، پروگرام آج پاکستان کے ساتھ. آج چلیں گے سویڈن. عبد القیوم صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے اور پوچھیں گے جناب، اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آنے والے دنوں میں کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ پوری قوم اس وقت چکر میں پڑی ہوئی ہے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام عمر صاحب. اچھا ایک بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ چکر پر چکر چل رہے ہیں نا، جن لوگوں نے پیسے دیے ہیں، میرا خیال انہوں نے اسی چیز کے پیسے دیے کہ آپ نے بس یہ لوگوں کو پمیری کی طرح گماتے رہنا ہے نا، اور وہی ہو رہا ہے. عدالت یہ فیصلہ تو اتنا بڑا ایشو نہیں تھا، اسی وقت بھی دے سکتی تھی، تو یہ ڈرامہ آپ کیا کہتے ہیں، کیوں کیا گیا؟ مبارک صاحب دیکھیں، ابھی یہ صحیح بات ہے آپ کی، یہ چکر پہ چکر والی بات جو ہے، آپ دیکھیں نا، شجاعت حسین، اس کو چودھری ہٹا دے، شجاعت حسین جس حالت میں ہے، جس بیماری میں ہے، جس وہ بندہ ایسے لگتا ہے جیسے اس کی کوئی زندگی تھوڑی دیر ہے. اس نے کتنا بڑا کھیل کھیلا، ملک کے خلاف کھیلا، اپنے خاندان اور اپنے بھائیوں کے خلاف کھیلا، بھتیجوں کے خلاف کھیلا. اور زرداری جس کو ہم شروع ہی سے، مبارک صاحب کہہ رہے ہیں کہ شروع ہی سے یہ بندہ پاکستان کے لیے خطرناک ہے، چونکہ پاکستان کے ادارے فیل ہو گئے اس بندے کو قابو کرنے میں. دہائیوں سے یہ بندہ پاکستان کو لوٹ رہا ہے، پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، پاکستان کے خلاف پیسے لے کے لوگوں کو ادھر ادھر کر رہا ہے، اور خود یہ شخص آزار بیماری میں مبتلا ہے. تو جب آپ کے ادارے فیل ہو جائیں، آپ کی اسپیشلی جو کہتے ہیں جسٹس جو سسٹم ہوتا ہے دنیا میں، وہی کنٹرول کرتا ہے بیماریوں کو، مصیبتوں کو اور اس طرح کے حالات کو، جسٹس کنٹرول کر لیتا ہے. وہ فیصلے دیانتداری سے کرتے ہیں، لوگ پھنس جاتے ہیں. ابھی جسٹس سسٹم، رول آف لا، ایکویلٹی، یہ سب چیزیں فیل ہو گئی ہیں پاکستان میں 75 سال سے. تو یہ بندہ ہر جگہ جا کے یہ کام کرتا ہے اور پاکستان کے مفاد کے خلاف کام کرتا ہے. ابھی آپ نے جیسے کہا، یہ عدالت گھنٹوں میں اس کا فیصلہ کر سکتی تھی، لیکن ایک ڈپٹی سپیکر کی کیا پاور ہوتی ہے کہ وہ قانون کے خلاف وہ گیا اور ساری دنیا، سب وکلاء جو ہے انہوں نے کہا کہ اس نے غلط فیصلہ دیا. ابھی یہ بھی ٹھیک ہے کہ چلو چیف جسٹس جو ہے وہ آ گیا لاہور اور اس نے کچھ ہیئرنگ کی ہے، اور ابھی منڈے کو مجھے یقین ہے، 100% یقین ہے کہ ان کا فیصلہ ریورٹ ہوگا اور پرویز الہی جو ہے اس کو وہ چیف منسٹر بنا دیں گے، پنجاب کا چیف منسٹر بنا دیں گے. لیکن جو ہوا وہ ایک اور پاکستان کے منہ پہ ایک دبا ہے جو شروع سے لگتے آ رہے ہیں، لیکن اس کو کوئی کنٹرول نہیں کر رہا. اچھا بات سنیں سر، یہ جو بات آپ نے کہی کہ فیصلہ جو ہے منڈے کو آ جائے گا، مگر میرا آپ کی اس بات سے اتفاق تو کرتا ہوں، لیکن جو میری سمجھ میں بات آئی ہے کہ یہ فوج کے ساتھ چوہدری پرویز کی کوئی ڈیل کرائیں گے، چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ، اور کوئی ایسی نئی گیم کھیلی جائے گی کہ عمران خان کو بیوقوف بنائیں گے، کیونکہ اگر ایک بھائی بک گیا تو دوسرے ابھی تو بک سکتا ہے نا، خون تو وہی ہے نا. بالکل صحیح آپ نے کہا، بکے ہوئے تھے پہلے، یہ بکے ہوئے تھے، پھر اینڈ کے اوپر خبریں آنے لگیں کہ وہ ایک ہو گئے سارے. اور یہ شجاعت حسین جو ہے، یہ تو پرانا پاپی ہے، پرانا پاپی ہے، اس کو میں بولوں گا کہ یہ ہر حکومت میں، چاہے وہ ضیاءالحق کی حکومت تھی یا کسی کی حکومت تھی، یہ ادھر گھسا ہوتا تھا. اور یہ کوئی لائق آدمی نہیں ہے، اس کو تو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی بھی صلاحیت نہیں دی ہے. یہ جب بولتا بھی ہے تو 10 الفاظ میں سے ایک آپ کو سمجھ آئے گا. یہ اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی اس کے خلاف ایک چیز تھی جو یہ سمجھ نہیں سکا آج تک، لیکن پھر بھی سازش کرنے کے یہ ماسٹر ہے. یہ گجراتی جو تھے، یہ سازش کرنے کے ماسٹر ہے. لیکن دیکھیں، اللہ تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے، عمران کو یہ نہیں آنے دے رہے. یہ آپ کی بات 100% صحیح ہے کہ اس کے اندر بڑے ایلیمنٹس ہیں جو چھپے ہوئے ہیں، اور عمران کو اس لیے نہیں آنے دے رہے کہ عمران قوم کی بات کر رہی ہے، عمران پاکستان کی بات کر رہا ہے، عمران لوگوں کے مفاد کی بات کر رہا ہے، اور یہ ان کے مفاد کے خلاف ہے. ان کی چودراہٹ، ان کا یہ جو پاورزم اور شوئزم اور کیا کہتے ہیں نشائزم جو چلا ہوا تھا 75 سال سے، ہمارے پاس پاور ہے، وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا تو لاکھوں لوگ لگے رہے، وہ نہیں کر سکتے. مجھے ایسا بھی لگ رہا ہے کہ جسٹس، یہ جو جسٹس ہے، یہ جو ججز ہیں، ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے کس قوم کے ساتھ بڑی زیادتیاں کی ہیں،
और मुझे ऐसे लग रहा है कि ये मंडे को इंशाल्लाह ये फैसला रिवर्ट होगा। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये फैसला आने से पाकिस्तान में कोई हालात ठीक नजर आएंगे? पंजाब में अगर गवर्नमेंट आ भी जाती है तो पंजाब अकेला ही तो नहीं पाकिस्तान ना, ठीक है सिंध में जो हालात बने हुए हैं, जो जरदारी लोगों को पैसा खिला रहा है वो सिंध में नहीं लगा रहा। सवाल यहाँ पे ये है कि जरदारी को जो ड्यूटी दी गई है कि आपने तमाम सियासतदानों को गंदा करना है, जिनकी थोड़ी बोटी भी इज्जत है ना, उनको भी खाक में मिला देना। पहले इसने नवाज शरीफ का बेड़ा गर्क किया, वो तो पहले ही बेड़ा गर्क था और किया, फिर इसने अब चौरी शुजात का जिस तरह लोटा लोटा शुरू हो गया, उसको लोग गालियां दे रहे हैं, और भी कोई इसकी नजर में अभी जो भी इसको बताया जाएगा वो सामने आता जाएगा। तो मेरा ये ख्याल है कि हमारे जो सियासतदान है उनके असल चेहरे जो है ना वो अब सामने आ रहे हैं। बिल्कुल सही बात है, ये तो शुरू से ऐसे ही, ये तो सारे बिके हुए लोग थे, तो उनमें से वो कहते हैं ना, कोई एक आदमी जब सच आके बोलता है तो उसको तो कोई एक्सेप्ट नहीं करता। इमरान को 26 साल लगे यहां तक पहुंचने में, और ये लोग तो उसको उसको नजदीक नहीं आने दे रहे थे। किधर मुस्लिम लीग नून, किधर पीपल पार्टी, किधर ये मुल्ला फजलू जिसको हम कहते हैं, ये कोई मुल्ला शुल्ला नहीं है, ये बहुत बड़ा मुनाफिक आदमी है। तो इससे ये सारे मिलके इन्होंने इस बंदे को इसलिए हटाया कि पाकिस्तान के लोगों को बेवकूफ बना रहे थे ये लोग, पाकिस्तान को लूट रहे थे, बहाना बना था एक। आज कौम खड़ी हो गई है, मैं आपको बताऊं, मुबारक साहब के लोगों को समझ आ गई है। और मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने अपने प्रोग्रामों के जरिए यूरोप के अंदर और जितने पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी और पाकिस्तान के अंदर आपने बहुत लोगों को इस चीज की एक इल्म दिया, एक लोगों को बताया कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। ये बहुत बड़ी बात है और आपकी भी बहुत बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान के अंदर लोग जात पड़े हैं मुबारक साहब, वो कहते हैं कब तक कौम आपकी गुलाम बनी रहेगी, कब तक? हम गुलाम थे, 200 साल गुलाम रहे, इसके बाद इनके गुलाम बन गए 75 साल। आपको मैंने कहा था कि उर्दू हमारी लैंग्वेज को इन्होंने हटा दिया था कि हम अंग्रेजों की करते हैं चपलूसी, वो भी इंशाल्लाह वक्त आ जाएगा। अच्छा, तो ये बढ़िया है, इसको दबाना मुश्किल हो गया अभी इनके लिए। और जो जलील लोग थे, जो पाकिस्तान के दुश्मन थे, जो इन्होंने पाकिस्तान को लूटा, जिन्होंने पाकिस्तान के लोगों का खून किया, आज उनके बुरे दिन आने वाले हैं। ये वक्त किसी का साथ नहीं देता और वक्त आगे बढ़ता जा रहा है, और मुझे पक्का यकीन है मुबारक साहब कि इंशाल्लाह आने वाला वक्त पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा। ये जो हुकूमत तब्दील होगी उससे फायदा ये होगा कि इस फासिस्ट गवर्नमेंट जो माइंड्स हैं, जो फासिस्ट माइंड्स हैं या क्रिमिनल माइंड्स हैं, जो जो कातल माइंड्स हैं, जो करप्ट माइंड सेटअप है, उसको शिकस्त होगी जब पंजाब में, जो पंजाब ही सबसे बड़ा सूबा है, तो फिर इसके बाद सिंध और बलोचिस्तान रह जाएगा, तो उनको अपनी मार का पता लग जाएगा इंशाल्लाह। ये जरदारी एक दिन बिल्कुल बिल्कुल जीरो हो जाएगा। अच्छा सर, ये बताइए कि आपने तो ये बड़ी देर पहले बताया था, जर्मनी में, स्वीडन में, इंग्लैंड है, कोई भी मुल्क है, उनका कोई भी अदालत का फैसला आता है वो इनके जो कौमी जुबान है उसमें लिखा जाता है, ठीक है? हमारे इंग्लिश में लिख लिख के लोगों को समझ भी नहीं आती, लोगों को उर्दू ठीक नहीं आती, तो उनको इंग्लिश में ये फैसले देके मुझे समझ नहीं आ रही कि ये कौम आज तक इस चीज को क्यों नहीं समझ सकी। देखिए मुबारक साहब, मैंने आपसे बड़ी डिटेल से बात की थी कि कौम के साथ सबसे बड़ी जो गद्दारी पहली दफा हो गई थी वो अपनी हमारी जबान को हटा दिया गया था। जो कौम अपनी जबान जिसमें हम समझते हैं, बोलते हैं, लिख सकते हैं, अनपढ़ से अनपढ़ आदमी आपको कम्युनिकेट कर सकता है, उसको उठा दो। अंग्रेज चले गए, अंग्रेजों का जो पिट्ठू थे वो हमारे ऊपर आज अभी अंग्रेजी की वजह से, अभी दुनिया की जितनी तरक्की याफ्ता कौमें, आप माशाल्लाह बड़े इल्म वाले, पूरी दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमें अपनी ही जबान में बात करती हैं। यहाँ स्वीडन में एक हर्फ अंग्रेजी का किसी जगह नहीं लिखा जाता, डॉक्टर स्वीडिश में लिखते हैं, दुकानों पे स्वीडिश बोली जाती है, गवर्नमेंट के तमाम अदारे स्वीडिश जबान में बोलते हैं, लिखते हैं, पढ़ते हैं, समझाते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। आपके पूरे यूरोप में ऐसे है, तमाम जो नंबर वन मुल्क है दुनिया में, चाइनीज, रशियंस, जापानीज या बाकी ममालिक है, वो सब अपनी जबान में काम कर रहे हैं, अरब अपनी जबान में काम कर रहे हैं। ये क्यों पाकिस्तान 75 साल हो गए अंग्रेजी को छोड़ नहीं रहा, क्यों? इसमें आपकी बहुत बड़ी एक ब्यूरोक्रेसी जो है उसका पीछे जो काम कर रहा है,
आपका वो अदारा भी काम कर रहा है जिसको भुट्टो ने भी कहा था कि खत्म करो ये अंग्रेजी और उर्दू हम शुरू करते हैं, तो इसकी उन्होंने मुखालफत की थी चोरी छुपे अंदर से, और 10 साल का एक पीरियड दिया गया था, 10 साल क्या आज 50 साल गुजर गए। तो ये कौमों, ये हमारे खिलाफ साजिश है। तो ये मेरे ख्याल में आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस पॉइंट के ऊपर भी अपने प्रोग्रामों को लोगों को एजुकेट करें कि हमारी जबान उर्दू जबान ही जब तक नहीं मुल्क में आएगी कभी पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा, लोगों को फायदा नहीं पहुंचेगा। और ये हमारे हमारे से खींची इसीलिए गई है कि पाकिस्तान सारी जिंदगी, आप 75 नहीं कई और 75 साल आएंगे पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकेगा। अच्छा ये बताइए सर जी, ये बताइए, आज थोड़ा प्रोग्राम लंबा कर लेते हैं कि जो मैंने इस पर रिसर्च की है कि जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं वो ऐसे ऐसे फैसले भी कर देते हैं, 74 में भी किए बाद में भी किए, जो उनके मेरे ख्याल में खुद इलम में ये चीजें नहीं है। किसी को ये काफर कह रहे हैं, किसी को मर्तद कह रहे हैं, किसी को जहन्नमी कह रहे हैं, खुद ही इन्होंने फैसले किए जो अल्लाह ताला ने फैसले करने थे ये पार्लियामेंट में होते हैं, और जो जो लोगों के मसाइल है उन पे ये बात नहीं करते। सिंध पूरा गर्क हो गया, पंजाब में बुरे हालात है, भूख है, फ्लास है, जो इनके काम है वो ये ठीक तरह कर नहीं सके। इन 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 लोगों को क्या हक है कि किसी को भी मजहबी तौर पे ये जहनी टेंशन दे या जहनी तौर पे। कल भी एक खबर आई कि 2 ईसाई थे सोए हुए थे बेचारे, तो उनके ऊपर तेजाब फेंक दिया गया ना, और ये कहां के मुसलमान है, कहां की इंसानियत है, आप क्या कहते हैं इसके बारे में? बिल्कुल आपने सही कहा, मैं आपकी इन बातों से 100% एग्री हूं। इस्लाम, अल्लाह ताला ने काफर और मुसलमान दो हर्फ गिने हैं कुरान के अंदर, मुसलमान और उसके अपोजिट काफर का अल्फाज इस्तेमाल हुआ है। कोई जंगवी मंगवी, ये सब हमारे मुल्ला जो जांगली है, ये जांगली मुल्ला है, ये कोई इनके पास इलम नहीं है। इलम कुरान के अंदर है, कुरान अल्लाह की किताब है, और अल्लाह ताला ने अपनी किताब को कहा कि ये मेरा नूर है, ये मेरे अल्फाज है, हजरत जिब्रील लेके आए, ये सच है, एक एक हर्फ। कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि कोई शख्स जो है वो जो कुरान में मुसलमान की तारीख की गई है उसमें 4-5 बड़े मोटे मोटे पिलर्स बता दिए गए कि अल्लाह के ऊपर ईमान रखना वो एक है, उसके तमाम फरिश्तों के ऊपर ईमान लाना, उसकी तमाम किताबें जो है वो जितनी पहले आई है और आज तक उनके ऊपर ईमान लाना, उनके तमाम अंबिया जो अल्लाह ताला ने जिक्र किया उनके ऊपर ईमान लाना, और क्यामत के ऊपर ईमान लाना, ये 5 पिलर्स कुरान के अंदर लिख दिए गए। जो शख्स इनके ऊपर ईमान रखता है वो मुसलमान है। इसके बाद अमल की अलग बात है, अमल कोई मैं अच्छा अमल नहीं करूंगा तो मुझे उसकी शायद पूरा सिला नहीं मिलेगा, वो अल्लाह ही फैसला करेगा, कोई मुल्ला नहीं करेगा। अच्छा ये बताइए सर, ये सवाल ये है, जी जी सवाल ये है कि ये पार्लियामेंट इस काबल है कि किसी के मुतल्लिक इस तरह के फैसले कर सके, या भुट्टो की पार्लियामेंट इस काबल थी, या कोई और भी हमारे जो पार्लियामेंट में लोग पहुंचे हुए हैं उनकी ये औकात है वैसे, या हैसियत है? बिल्कुल नहीं, ये कोई पार्लियामेंट का काम नहीं है, ये अल्लाह ताला का दीन है, अल्लाह ताला ने खुद फैसले किए और उनको समझा दिया है जो जो ये रस्ते पे चलेगा वो इस तरह उसको। अच्छा ये सवाल इसलिए मैंने किया आपसे कि आईन की इनको समझ नहीं आ रही, इनको अदालतों को आईन की समझ नहीं आती, पार्लियामेंट को नहीं आती, डिप्टी स्पीकर को नहीं आती, स्पीकर को नहीं आती, आप क्या समझते हैं कि ये समझना नहीं चाहते आईन को, या वैसे ही हमारा जो आईन है वो इस काबिल नहीं है कि उसको समझा जाए? देखिए वही मुबारक से बात आ गई, अगर उर्दू में ये हमारा आईन होता तो हर शख्स इसको समझता, ये अंग्रेजी में क्यों रखा गया है? अंग्रेजों की इतनी मुश्किल तरीन जबान, आप जो टेक्निकल अल्फाज हैं आपके आईन में, और ये जो वकील होते हैं जो करते हैं तो उसको तो बड़े बड़े लोग नहीं समझ सकते, तो आम आदमी क्या समझेगा? और ये जो पार्लियामेंट में लोग हैं ये पढ़े लिखे तो थे नहीं, ये तो सारे जंगली लोग थे, ये अनपढ़ लोग थे, ये वही आरामखोर लोग हैं, पैसा इकट्ठा किया और एमएलए बना और पार्लियामेंट में पहुंच गया, उनको तो एबीसी भी नहीं आती, और अंग्रेजी तो और दूसरे मुल्क की जबान है, वो जबान भी हमारी नहीं है, तो ये कैसे फैसले सही कर सकते थे? जो फैसले इन्होंने इस तरह के किए वो सारे जाहिलाना फैसले थे, सब गलत फैसले थे, उसको हम लोग एक्सेप्ट नहीं करते। मेरे जैसा बंदा मैं शुरू से एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ, इसलिए कि जो अल्लाह ताला की बातें वो अल्लाह ही फैसला करेगा, इंसान कर ही नहीं सकता। एक रास्ता बता दिए गए। नाज़रीन असल वजह जो ये सवाल करने की थी कि हमारा आईन हमें चेक करना चाहिए, उसमें ऐसे कुछ चीजें ऐसी डाली गई हैं जो मुनासिब नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को मजहबी आज़ादी नहीं है, और आपके इलम में है कि पाकिस्तान जब कायदे आज़म ने बनाया उसमें
तमाम लोगों को मजहबी आजादी का कहा गया। आज तक लोगों को यह समझ नहीं आ रही कि हम जा तो गलत रहे हैं लेकिन कहां से गलत हुए। अगर आप 74 से पहले पाकिस्तान के हालात देखें तो कुछ बेहतर थे, उसके बाद क्यों हालात दिन ब दिन खराब होते रहे। जो लोग पार्लियामेंट में पहुंचे हुए हैं उनकी हालत आप देखते हैं, किसी ने उल्टा पकड़ा हुआ पढ़ रहा है, किसी को पढ़ना नहीं आता, आबिद शेर अली जैसे लोग उर्दू भी नहीं पढ़नी आती। और ये हालत है मुल्क की इन जाहल लोगों की, जिस तरह सर ने बताया कि ये जांगली लोग हैं, ये जांगली वाकई जांगली है, इसमें कोई ऐसी कोई शक नहीं बात नहीं। तलीम इनके पास नहीं, शौर इनके पास नहीं, और कोई ऐसी चीज इनके पास नहीं जो ये कौम को दे सके सिवाय जहालत के, सिवाय ये गालियों के, सिवाय ये ऐसी बातों के जिससे अवाम को फायदा नहीं पहुंचता। अवाम को तो सहूलतें चाहिए, वो इनके पास अकल भी नहीं, शौर भी नहीं और कुछ भी नहीं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप भी प्रोग्राम करना चाहें तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर रابطہ कायम करें, जुड़े रहें हमारे साथ।